तो इसलिए जब भी ये बात किसी लिए कोई बंदा दुआ कर रहा हो तो आमीन आप कहेंगे तो इसका मतलब ये है कि आप उस दुआ के अंदर शामिल हो गए हैं। तो खामोश रहने से बेहतर है कि अल्लाह का जिक्र किया जाए। चंद लम्हात की ये बज़म है, उसके बाद फिर हमने दुनिया के कामों में मशगूल हो जाना है। तो कोशिश ये करनी है कि जितनी देर तक यहाँ पर बैठे हम अपनी पूरी तवज्जो अल्लाह और उसके हबीब के जिक्र की तरफ रखें, ताकि जिस मकसद के लिए हम यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं, हमारा यहाँ पर इकट्ठे होने का जो मकसद है वो मकसद पूरा हो सके। और मकसद यही है कि मिल बैठ के हम दुआ करेंगे।